हौसला बढ़ाने वाली शायरी भाग तीन। नमस्कार साथियों, पिछले अंक में मैंने मजेदार शायरियाँ और जोश भर देने वाली शायरियों के संकलन को आपके सामने प्रस्तुत किया था। उसी तरह से ऐसे अनेक जबरदस्त शेर हैं जो महफिल में मौके व माहौल को देखकर बोली जा सकती हैं। मंच संचालन या भाषणों में भी इनका उपयोग किया जा सकता है। ख्वाब टूटे हैं मगर हौसले जिंदा है, ख्वाब टूटे हैं मगर हौसले जिंदा है, हम वो है जहां मुश्किलें शर्मिंदा हैं। अपने मंसूबों को नाकाम नहीं करना है, अपने मंसूबों को नाकाम नहीं करना है, मुझको इस उम्र में आराम नहीं करना है। हमको मिटा सके ये जमाने में दम नहीं, हमको मिटा सके ये जमाने में दम नहीं, हमसे जमाना खुद है जमाने से हम नहीं। जो तूफानों में पलते जा रहे हैं, जो तूफानों में पलते जा रहे हैं, वही दुनिया बदलते जा रहे हैं। ये कह के दिल ने मेरे हौसले बढ़ाए हैं, ये कह के दिल ने मेरे हौसले बढ़ाए हैं, गमों की धूप के आगे खुशी के साए हैं। यकीन हो तो कोई रास्ता निकलता है, यकीन हो तो कोई रास्ता निकलता है, हवा की ओट भी लेकर चराग जलता है। वक्त आने दे दिखा देंगे तुझे ए आसमा, वक्त आने दे दिखा देंगे तुझे ए आसमा, हम अभी से क्यों बताएं क्या हमारे दिल में है। मेरे जुनू का नतीजा जरूर निकलेगा, मेरे जुनू का नतीजा जरूर निकलेगा, इसी सियाह समुंदर से नूर निकलेगा। वक्त की गर्दिशों का गम न करो, वक्त की गर्दिशों का गम न करो, हौसले मुश्किलों में पलते हैं। दर्द ले ले या मुझे मसीहा दे दे, दर्द ले ले या मुझे मसीहा दे दे, या मुझे दर्द को सहने का सलीका दे दे। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है। हर गम ने हर सितम ने नया हौसला दिया, हर गम ने हर सितम ने नया हौसला दिया, मुझको मिटाने वाले ने मुझको बना दिया। न तकलीफ नहीं संघर्ष तो खाक मजा है जीने में, न तकलीफ नहीं संघर्ष तो खाक मजा है जीने में, थम जाते हैं बड़े बड़े तूफान जब आग लगी हो सीने में। हौसले भी किसी हकीम से कम नहीं होते हैं, हौसले भी किसी हकीम से कम नहीं होते हैं, हर तकलीफ में ताकत की दवा देते हैं। साथियों, अगले हफ्ते फिर किसी अलग मिजाज पर शायरी का संकलन प्रस्तुत करूंगा, जिनमें अलग अलग शायरों के उम्दा शेर दोस्ती, प्यार, धोखा, शराब, साकी, इंतजार, मंच में किसी के सम्मान में बोले जा सकने वाले शेर, अनेक गद्यांश भी आपकी सेवा में प्रस्तुत करूंगा।